दिख ही नहीं रहा यार। और ग्रेवी इनकी साइड में मिक्स बनती रहती है। के लिए यार भैया आपको जाना रिस्क है क्योंकि वहाँ बर्फ काफी है। बर्फ है कि मेहनत रंग लाती है। ठीक है, ये कितने घंटे बाद बनाएंगे वाले भैया के साथ क्या सीन हुआ कि इनका जो कुकर है ना, हेलो एवरीवन, दिस इज हिमांशु एंड यू आर वाचिंग हीमैन बैकपैकर। आ गए हम डलहौजी और अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखी तो आई बटन पे क्लिक करके देखिए कैसे हम दिल्ली से लेके पठानकोट होते हुए डलहौजी आए। तो देखते हैं आज डलहौजी। उतार दो बैग भाई। ध्यान से देखिए इस शख्स को, इसने हमारे पैसे बचा दिए आज। ये कहाँ भाग के जा, इस भाई ने हमारे पैसे बचाए। तो इस भाई ने हमारे पैसे बचा दिए। हमारे टैक्सी के 500 रुपये लग रहे थे और अब कितने रुपए लगे हमारे? 100 रुपीज़। तो ये है डलहौजी का एरिया, जबरदस्त व्यू। और हम जा रहे हैं अभी खाना खाने। स्वागत है आपका नवरत्न वैष्णो ढाबा में। हिमाचल के रेट ठीक ही होते हैं खाने के, कहीं चले जाओ। ये 70 रुपये की थाली है और इसके साथ चपाती भी है, अनलिमिटेड है। अनलिमिटेड बोले तो आप जितना खा सकते हो उतना खाओ। ये पेट भर के खाना खत्म करता हूँ। खाना खत्म करने के बाद मिलता हूँ एक होटल में जहाँ पे मैं जा रहा हूँ। अभी यहाँ से थोड़ा दूर है, पैदल चल के जाना होगा। तो अभी खाना खा लेंगे और पैदल थोड़ा चलेंगे तो हाजमा भी हो जाएगा। नहीं भाई, हाजमा भी हो जाएगा। अली ने तो स्टार्ट ही कर दिया खाना। बहुत ज़्यादा बहुत तेज भूख लग रही थी। है कि अब हम जा रहे हैं गांधी चौक। गांधी चौक इसीलिए जा रहे हैं क्योंकि हमने सारे रूम छान मारे, इसमें देख लिया, उसमें देख लिया। व्यू अच्छा नहीं है, इसका व्यू अच्छा था पर इसके यहाँ फुल है। और अब जाके देखेंगे गांधी चौक। वैसे ज़्यादा देर का सफ़र है नहीं, 5 मिनट का है। तो भैया का नाम ये भैया विनोद टंडन हमारे साथ है आज और पीछे बैठे हैं अली ब्लॉग्स। विनोद भाई मेरे को ले जा रहे हैं गांधी चौक के लिए क्योंकि हमें नीचे इतने हिसाब के साथ। अच्छा, सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति लगी हुई है यहाँ पे, नेताजी की। बस एक सेकंड दिखा दूं, दिखाने के लिए उतरे और क्या। तो ये है सुभाष चौक, जबरदस्त। ये आ गए हम गांधी चौक, महात्मा गांधी। इससे पहले सुभाष चौक था, अब ये गांधी चौक है। और चर्च है सामने एक, ये चर्च है जी, एक घुमनास। ठीक है, तो चलो भाई अब सीधा होटल दिखाता हूँ कौन से पे लेके आए दिनेश भाई, जो बता रहे हैं सब दिला देंगे सही रेट पे। कहाँ? सामने पुरानी प्रॉपर्टी है ना, ठीक है। बस इसके नीचे सामने ये साथ में पार्किंग। और अगर लोकल खाना पीना होगा तो ये ढाबा जैसे नीचे नहीं खाया। तो ये होटल दिखाया विनोद भाई ने, देखते कैसा होटल है, क्या है। ये रूम है, ये था ना बगल में। ओह, घंटा व्यू है यहाँ से। 4 hours later. अली तो उठ गया था, अली ने ऑर्डर कर रखा था, मैगी वैगी खा ली और मैं सो रहा था। तो अब जाऊंगा नीचे, चल के देखते हैं कैसे इन्होंने बॉनफायर कर रखा है। पता नहीं ये व्लॉग इंटरेस्टिंग है या नहीं, बट फिर भी लाइक कर देना है। इंटरेस्टिंग ना भी हो तो आगे हो जाएंगे इंटरेस्टिंग। क्या हो गया? हाथ धोए? बहुत ठंडा पानी है यार। बहुत ठंडा पानी है सच में। आगे सीन देख, ये की आँख मारू, कुछ दिख ही नहीं रहा यार। कितना डिग्री सेल्सियस है? तो भाई हरियाणी में बुलवा है, अली कह रहा है आज हरियाणी में बात करो। तो भाई नीचे चल के देखते हैं कैसा हिसाब किताब है। इधर भाई आए हुए जलंधर से, तो वो अपना चिकन वगैरह बना रहे हैं, वो भी स्टोव वगैरह लेके आए हैं। और इसके सामने देखो, सामने दिख रहे हैं आपको यहाँ पे, ये बर्फ है। ठीक है, ये देखो। नो भाई फाइनली आग होगी, बढ़िया, मज़ा आ रहा है।
कैसा लग रहा है अली? बहुत अच्छा आया मजा? बहुत अच्छा experience जबरदस्त ना? है। जबरदस्त सही। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है ये मेरी लाइफ का और क्या? फर्स्ट एक्सपीरियंस है ये। थैंक यू सो मच हिमांशु भैया। और हाँ गाइस एक बात सुनो, सब्सक्राइब कर ही देना ठीक है। भाई इसने बोला तो करते ना। यहाँ बढ़िया हिसाब किताब कर रखा है, जलंधर से आए भाइयों ने अपने जैसा है, ये बढ़िया है और अपना कहीं भी कैरी करो। टैची के बीच में है ना लॉक हो जाता है, सिलेंडर लगा भी होगा तो यहाँ से लॉक हो जाएगा। लॉक हो जाएगा। और इसकी एक अच्छी बात ये है, अगर ये सिलेंडर ना हो तो इसमें शायद पीछे वो नॉर्मल वाला सिलेंडर लगाने का भी दे रखा है। ये ऊपर से बर्फ पिघल के आ रही है। 1 hour later. तो गाइस बहुत ढूंढने के बाद हम एक शॉप पे आए हैं जिसका नाम है ज्ञान चिकन, और ये सुभाष चौक के पास पड़ती है, और गांधी चौक के पास, सॉरी सुभाष चौक से अगला जो आता है गांधी चौक, वहाँ पे पड़ती है डलहौजी में। और इनका यहाँ पे मेन्यू कार्ड क्लियर लिखा हुआ है, जो जो इनके प्राइजेस है ये एकदम प्राइस साफ लिखी हुई है। ग्रिल्ड चिकन इनका है 160 का हाफ, और इनकी एक खासियत है कि ये एकदम ताज़ा हैंड टू हैंड बनाते हैं, और ग्रेवी इनकी साइड में मिक्स बनती रहती है हैंड टू हैंड, और उसी टाइम बनाते हैं। अब ये किसी और का बन रहा है फुल, अब अगला हमारा बनेगा। और भैया ने बताया कि कब की शॉप है? 1962 की 1962 की शॉप। ये है अदरक का पेस्ट, ये हरी मिर्च डल गई। देख लो भैया, जितनी डालते उतनी डाल लो, रहने दो। अरे कहाँ से हो तो? दिल्ली से हुई यहाँ पे अभी आने के बाद यही आए डायरेक्ट। चलो भी फर्स्ट टाइम। अच्छा यार एक बात बताओ भैया, आपको ले सकता हूँ वीडियो में? अनिल कुमार। अनिल भैया मिले यहाँ पे, और ये यहीं के रहने वाले हो ना? हाँ लोकल हो। तो अब मैं ये पूछ रहा था कि जैसे अभी जो मौसम हो रखा है यहाँ का, उस हिसाब से आप क्या सजेस्ट करोगे कि हम कहाँ पे जा सकते हैं कल? जैसे एक तो स्नो पॉइंट देख ले, है ना? तो जैसे अभी वो बंद पड़ा है ना, क्योंकि वो क्योंकि एक आज हमें एक बोल रहा था बंदा बार वहाँ ले चलता नहीं सर, वहाँ हूँ के लिए खजियार भैया आपको जाना रिस्क है, क्योंकि वहाँ बर्फ काफी है, बर्फ 3-4 बार पड़ चुकी है ना इस सीजन में। तो अभी वहाँ तो शायद आई थिंक नहीं जाने, आपको अलाउ ही नहीं करेंगे। अलाउ ही नहीं करेंगे। तो स्नो पॉइंट देख के और पंचकुला बताया, पंचकुला जा सकते वहाँ पे जा हैं, वहीं से खजियार एक ऊपर रोड नहीं अपना सॉरी खजियार और वही मंदिर दी बेस्ट है घूमने के लिए, लेकिन वो आप गर्मी में आओ, गर्मी में आएंगे। दी बेस्ट है, सबसे बेस्ट है वहाँ घूमने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद। अरे कोई बात नहीं यार, आपको सजेस्ट हम सही करेंगे। हाँ, नहीं, सही बात है। अगर आप अभी चले जाओगे वहाँ फंस जाओगे आप। सही जा बात। सकते हो धूपगढ़ी तक 7-8 किलोमीटर वहाँ तक जा सकते हो, ये खजियार रोड वाला, लेकिन आप उसके बाद नहीं जा सकते, बंद है फिर। तो अनिल भैया ने हमें बताया, अनिल भैया ही था ना, मैं नाम गलत तो नहीं बोल रहा? हाँ, तो अनिल भैया ने हमें सही सजेस्ट किया यार अली। तो आपने देखा यहाँ पे ताज़ा बनता है, और अगर आप भी आना चाहो तो आ सकते हो, एकदम फ्रेश है। और ये महात्मा गांधी चौक के पास ही है ज्ञानी चिकन कॉर्नर। हाँ देखना कितना बढ़िया व्यू आ रहा है, सही आ रहा है एकदम। लाइट मीठी लाइट है यार। चिकन लेके आए थे यहाँ पे, और आने के बाद जाते टाइम मैंने दिखाया था कि भैया यहाँ पे मटन वगैरह बना रहे हैं, और सारे भाई अपने जलंधर से हैं, और थोड़ी देर के लिए बैठे थे साथ में, ऐसे भैया ने बिठा लिया कि यार हम तो सोच रहे थे तुम वापस आओगे अभी यहाँ पे, तो भाई ने ऑफर भी किया, तो भाई ने ऑफर भी किया कि यहीं पे बैठ के खा लो। तो हम तो ले आए अपना, पर फिर भी भाई के साथ बैठे थोड़ी देर, तो अच्छा लगा। यही है ट्रैवल का मतलब, कि आप बाहर जाते हो तो अलग अलग जगह के लोगों से मिलते हो। जैसे ये भैया ये पठानकोट से हैं, ये भैया ये जलंधर से हैं, ठीक है भारद्वाज जी, और ये भैया अपने ये भी जलंधर से है, और मैं दिल्ली से हूँ, और कैमरे के पीछे हमारा भाई अली ये बरेली से है। तो ये थोड़ी देर बैठे यहीं पे, उसके बाद जाएंगे ऊपर। तो भाइयों वही है कि मेहनत रंग लाती है, ये लाइए मेहनत रंग, ठीक है। ये कितने घंटे बाद बनाइए? तो यहाँ क्या हुआ, हमारे शर्मा जी के साथ क्या सीन हो गया कि इसका जो ये पठानकोट वाले भैया के साथ क्या सीन हुआ कि इनका जो कुकर है ना, उसकी सीटी लगनी बंद हो गई। तो सीटी नहीं लग रही थी, तो अब पता नहीं चल रहा था पका है नहीं पका है। अरे वाह, होगा पका, दिखाएंगे आपको। और ये एक्सपीरियंस वाला बंदा चखेगा। हाँ जी, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਭਾਜੀ? देखो भाई नहीं तो ਇੱਥੇ ਮਟਨ ਬਣ ਗਿਆ, ਪਤਾ ਕਿੰਨਾ ਇੰਜੋਏ ਹੋ ਰਿਹਾ ਭਾਈ। ਇੱਥੇ ਬਲੌਗ हाँ जी बताइए, थोड़ा रह गया ना, ਆਇਓ 10 ਮਿੰਟ यार, ਗੱਡੀ ਚੱਕ ਲਿਆ। वैसे थोड़ा सा बचा है, तो उसके हिसाब से भी आपके पास सिलेंडर तो है ही, अभी नया ही लगाया है, ये तो चल जाएगा।
जैसा आपने देखा था वहां पे नीचे भैया मिल गए थे साथ, और वो जलंधर से थे और उनके साथ बैठे थोड़ी देर, हमने बॉन फायर के मजे लिए और थोड़ा बहुत उनका मटन भी चखा जो कि बहुत टेस्टी था। और इस व्लॉग को यहीं तक रखते हैं। अगर आपने यहाँ तक व्लॉग देख लिया है तो प्लीज लाइक करना। बाकी मिलते हैं फिर कल एक नए व्लॉग में। और खाना कैसे था इसका खाना यार 10 on 10 रेटिंग जबरदस्त। भाई आने पहले बता तो देता।